जबत जबत है विपुल परिमाण कप सिरप 64 पेटी मोट 8123 टी कप सिरप बोतल जबत कर नुआपड़ा पुलिस बेआईन निशा कारबार संपृक्त थिबा 4 जन को गिरफ्त कर एसबू छत्तीसगढ़ नुआपड़ा जिला को चोराचालान कर नुआपड़ा एसपी विनीत अग्रवाल सूचना देछंती। टीम को नहीं कि से गाड़ी को इंटरसेप्ट करते सिलदा पाखरे एंड जेतेबेले गाड़ी रो चेकिंग हैला इन प्रेजेंस ऑफ एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट एंड ड्रग इंस्पेक्टर नुआपड़ा सेइथरे हमें 8123 बॉटल्स ऑफ कफ सिरप सीजर करछु ए बाबत रे चारटा लोको अरेस्ट हेइछंती एंड फर्दर इन्वेस्टिगेशन ऑन अछि।